एक छोटा लड़का अपने कमरे में खेल रहा है। पीछे रखी पुरानी लकड़ी की अलमारी से नीली रोशनी और हल्का धुआं बाहर आ रहा है। अलमारी से धीमी आवाज आती है, बचाओ, मुझे बाहर निकालो। लड़का डर के मारे पीछे हट रहा है, उसके चेहरे पर डर है। लड़के की मां कमरे में आती है और मुस्कुराते हुए अलमारी खोलती है। अलमारी अब सामान्य दिखती है, अंदर कुछ नहीं है। लड़का मां के पीछे छिपा है, अब भी डरा हुआ। मां हंस रही है और उसके सिर पर हाथ फेर रही है। अलमारी अचानक तेज रोशनी और धुएं के साथ खुलती है और उसमें से एक नीली रोशनी वाला मजाकिया जिन्न बाहर आता है। उसके सिर पर पगड़ी है और चेहरा हंसता हुआ। जिन्न हवा में तैर रहा है और 3 उंगलियां दिखाकर कह रहा है, तेरे पास 3 विष हैं। लड़का चौंका हुआ है। लड़का बोलता है, मुझे बहुत सारा खाना चाहिए। तभी ऊपर से पिज्जा, समोसे, मिठाई और चिप्स गिरने लगते हैं। लड़का खुशी से मुंह खोलता है। चारों तरफ खाना बिखर रहा है। जिन्न पीछे मुस्कुरा रहा है। लड़का कहता है, मम्मी को पता ना चले। तभी मम्मी की आंखों पर काले रंग का चश्मा अपने आप प्रकट हो जाता है। मम्मी चश्मा छूकर हैरान होती है। लड़का मुस्कुरा रहा है। जिन्न आंख मारता है। लड़का कहता है, अब जिन्न वापस चला जाए। जिन्न नाराज हो जाता है। हाथ बांधकर गुस्से से देखता है, फिर नीली रोशनी और धुएं के साथ अलमारी में वापस चला जाता है। लड़का चैन की सांस लेता है और मुस्कुराता है। कमरे में शांति है। लड़का चैन से बैठा है। तभी पीछे रखे फ्रिज से हरे रंग की रोशनी निकलती है। फ्रिज का दरवाजा थोड़ा खुलता है और एक मोटा मजाकिया हरे रंग का जिन्न बाहर झांकता है और कहता है, कुछ ठंडा पीना है क्या? लड़का फिर से चौंक जाता।